Good morning, dear students. The first lesson, including the story titled A Letter to God, is flashing on the mobile phone screen before you. This lesson has been taken from the book First Flight for the students of class 10. A Letter to God. In this story, Lencho was a simple-hearted, hard-working farmer. His crops was ruined in a hailstorm. He had no worldly help to. He had no worldly help, so he wrote a letter to God to send him some money. He did get some money from the postmaster, who was surprised and impressed by his faith in God. This story reflects the power of faith. In this story, you will say, Lencho is so simple and ignorant that he doesn't know. A God cannot be done. Yeah, correspondence cannot be done with God. No one can do correspondence with God. One can pray to God. Again, you will see two conflicts. The first conflict between nature and human. The second conflict between human themselves. The first conflict is between human and nature. Lencho and his son have worked very hard to grow the crops. They are expecting a good harvest, but nature's cruel hands, in the form of hailstorm, ruin their crop completely. All their labor goes waste. This is the conflict between human and nature. Again, the second conflict is between the human themselves. The postmaster, his friends, and his employees contribute a part of their hand, earned money to help Lencho, who is unaware of this act of charity and blames them for cheating him. Instead of thanking them for their kindness and generosity, he blames them for cheating him and calls them a bunch of crooks. Dear students, they say, people say faith can move mountains. But what should we put our faith in? This is the question this story delicately poses. Lencho is a farmer who writes a letter to God when his crops are ruined, asking for 100 pesos. Does Lencho later reach God?
Does God send him the money? Think what your answer to this question would be. And guess how the story continued before you begin to read it. Now, I'll try to explain and make you understand this lesson in your mother tongue. Dear students, your first lesson, क्लास 10 के विद्यार्थियों के लिए फर्स्ट फ्लाइट नामक किताब से यह कहानी ली गई है और इस कहानी का नाम अ लेटर टू गॉड है। यह लेटर टू गॉड इसका टाइटल बहुत ही आश्चर्यजनक है। अ प्रे टू गॉड होना चाहिए, ईश्वर से प्रार्थना, लेकिन ईश्वर से प्रार्थना के बदले अ लेटर टू गॉड, ईश्वर के नाम एक पत्र। यह तो एक अजीब शीर्षक है और अजीब कहानी के पीछे यही है कि एक लेंचो नामक व्यक्ति है, एक किसान है, जो वह अपने बाल बच्चों के साथ मेहनत कर खेतों में फसल उगाता है और अच्छी फसल की उम्मीद करता है, लेकिन प्रकृति या वर्षा या ओले की बरसात इतनी होती है कि सारी फसलें बर्बाद हो जाती हैं, कुछ भी नहीं बचता है। तब इस ऐसी स्थिति में तो ऐसी उसकी सारी मेहनत बेकार चली जाती है और उसके पास खाने के लिए कोई अनाज नहीं रहता है, कुछ भी नहीं बचता है। तो अब इस संसार में मदद करने के लिए उसे तो कोई है नहीं, तो उसे ईश्वर पर भरोसा है और ईश्वर के नाम वो एक पत्र लिखता है और उनसे अगली फसल उगाने और उस साल तक जीने के लिए कुछ पैसे की मांग करता है। तो उसके पत्र को पढ़कर एक पोस्टमास्टर उसके ईश्वर के प्रति विश्वास से बहुत प्रभावित होते हैं और ईश्वर के प्रति उसका विश्वास डिगे नहीं, इसके लिए वह पत्र का जवाब देते हैं। और पत्र का जवाब केवल इंक पेपर और स्याही से नहीं, सद्भावना से नहीं, बल्कि पैसे से भी दिए जाने की ज़रूरत थी। तो कुछ पैसे अपने साथियों से मांग कर इकट्ठा कर और अपना वेतन का कुछ हिस्सा देकर उसने पैसे लिफाफ में डालकर उसके नाम से भेज देता है। जितने पैसे की उसने मांग की थी उससे कम पैसे थे, तो पैसे तो उसे मदद में तो पैसे मिल जाते हैं। लेकिन इस कहानी में आप ये देखेंगे कि देखने में तो ये सीधा सीधी साधी कहानी लगती है कि एक भोला भाला व्यक्ति है, उसने ईश्वर के नाम पत्र लिखा और उसे मदद मिल गई। लेकिन इसमें आप दो तरह के संघर्ष आप देखेंगे, एक मानव और प्रकृति के बीच संघर्ष और दूसरा मानवों का आपस में संघर्ष देखेंगे।
तो प्रकृति और मानव के बीच में संघर्ष तो यह देखा जाता है कि लिंचो अपने बच्चों के साथ काफ़ी बड़ी मेहनत से फसल उगाने के लिए प्रयासरत है, लेकिन फसल तो अच्छी है, लेकिन प्रकृति के क्रूर हाथ ओले के रूप में इसकी फसल को बर्बाद कर देते हैं और उसकी सारी मेहनत बेकार चली जाती है। तो सही में कहा गया है कि द मैन कंपोजिज ऑफ द गॉड डिस्पोजिज ऑफ। मनुष्य कुछ बनाने का प्रयास करता है, सृजन करने का प्रयास करता है, लेकिन ईश्वर उसे नष्ट कर देते हैं। तो प्रकृति के सामने या ईश्वर के सामने मनुष्य मात्र एक कठपुतला है, इसकी बेचारगी देखी जाती है प्रकृति की मार के सामने। और दूसरा, खुद मानव मानव के बीच में आप संघर्ष देखेंगे कि पोस्ट मास्टर अपने साथियों से पैसे इकट्ठे कर और खुद अपने वेतन का कुछ हिस्सा देकर इसकी वित्तीय सहायता तो करता है। क्यों करता है? क्योंकि वह ईश्वर के प्रति लेंचो का जो विश्वास था, उस विश्वास से पोस्ट मास्टर साहब काफ़ी प्रभावित थे और उसका विश्वास ईश्वर में डिगे नहीं, उसका विश्वास ईश्वर में डिगे नहीं, इसके लिए उसे वित्तीय सहायता दी जाती है। लेकिन जब कुछ पैसे इसके मांग के हिसाब से कम पड़ जाते हैं, तो वह लिंचो अनजाने में सोचता है कि पोस्ट मास्टर और इसके कर्मचारी लोगों ने ही कुछ पैसे निकाल लिए हैं और वह उन्हें चोरी करने का, ठगने का आरोप लगाता है। यह मानव और मानव के बीच का संघर्ष है। तो अब आपने थोड़ा सा समझ लिया होगा कि इस कहानी का शीर्षक अ लेटर टू गॉड क्यों पड़ा। तो इस कहानी का शीर्षक भोले भाले और सीधे साधे लेंचो की एक्टिविटी के कारण, इसके भोलेपन के कारण इस कहानी का नाम अ लेटर टू गॉड पड़ा, ईश्वर के नाम पत्र। ईश्वर से प्रार्थना के बदले ईश्वर के नाम पत्र, यह इस कहानी का शीर्षक है। तो अब मैं आपको अब कहानी की तरफ ले चलूँ। दे से फेथ कैन मूव माउंटेन्स, हुआ दे पीपल। लोग कहते हैं कि विश्वास पर्वत को भी हिला सकता है, लेकिन हम किस पर विश्वास रखें, किस पर यकीन करें, यह एक प्रश्न है जो यह कहानी यह प्रश्न उठाती है। तो लिंचो तो एक ऐसा किसान है जो अपने ईश्वर के पास पत्र लिखता है। कब लिखता है? जब उसकी सारी फसलें बर्बाद हो जाती है और 100 पैसे की मांग करता है। तो क्या लिंचो का पत्र ईश्वर ईश्वर के पास पहुंचता है? क्या ईश्वर उसे पैसे भेज देते हैं? तो ज़रा आप सोचें कि इसका आंसर क्या होगा। अभी तक हमने जो इंट्रोडक्शन में इस कहानी के बारे में जो बताया है, उसे तो आपको कुछ अनुमान लग ही गया होगा। नाउ स्टार्ट एक्सप्लेनिंग दिस स्टोरी। आई ट्राई टू एक्सप्लेन
paragraph by paragraph and make you understand in your mother tongue. The house, the only one in the entire valley, sat on the crest of a low hill. From this height, one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. The only thing the earth needed was a downpour, or at least a shower. Throughout the morning, Lencho, who knew his fields intimately, had done nothing else but see the sky towards the northeast. "Now we are really going to get some water, woman." Ghar. Us tamam ghati mein matra ek lauta ghar. Nichli pahadi ki choti par sthit tha. और इस ऊंचाई से कोई भी व्यक्ति नदी को और पके फसल के खेतों को देख सकता था, जहां बिंदुओं की तरह उस फसल पकी फसल के ऊपर बिंदुओं की तरह फूल उगे हुए थे, जो फूल हमेशा अच्छी फसल देने की आशा प्रदान करते थे। पृथ्वी को केवल एक चीज की जरूरत थी, वो तेज वर्षा की जरूरत थी या कम से कम एक बौछार की जरूरत थी। डाउनपुअर मींस हेवी रेन, शावर मींस लाइट रेन। हेवी रेन मीन तेज वर्षा, शावर लाइट रेन मीन हल्की वर्षा, बौछार। तो पृथ्वी को तेज वर्षा नहीं तो कम से कम एक हल्की वर्षा या बौछार की जरूरत थी। तो लेंचो अपने खेत को अच्छी तरह जानता था, बड़े घनिष्ठ रूप से जानता था, परिचित था। तो सुबह में लेंचो ने उत्तर पूर्व की ओर आकाश को देखने के सिवाय कुछ नहीं किया था। उसने अपनी पत्नी से कहा कि प्रिय, आज हम लोगों को थोड़ा पानी वर्षा के माध्यम से वास्तव में मिलने जा रहा है। The woman who was preparing supper replied, "Yes, God willing." The older boys were working in the field, while the smaller ones were playing near the house, until the woman called to them all, "Come for dinner." It was during the meal that, just as Lencho had predicted, big drops of rain began to fall. In the northeast, huge mountains of clouds could be seen approaching. The air was fresh and sweet. The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. And when he returned, he exclaimed, "These aren't raindrops falling from the sky. They are new coins. The big drops are 10-cent pieces and the little ones are fives." तो वो महिला जो यानी महिला लेंचो की पत्नी
रात का भोजन तैयार कर रही थी, तो उसने कहा कि हाँ, यह तो ईश्वर की मर्जी है, भगवान की मर्जी है। बड़े लड़के खेत में काम कर रहे थे, जबकि छोटे लड़के घर के नज़दीक खेल रहे थे। तभी उस महिला ने उन सभी को बुलाया, कहा भोजन के लिए आओ। ड्यूरिंग द मील भोजन के दौरान ही, जैसा कि लिंचो ने भविष्यवाणी की थी, वर्षा की बड़ी बड़ी बूंदें गिरने लगीं। उत्तर पूर्व में बादलों के विशाल पहाड़ आते हुए देखे जा सकते थे। हवा ताजी और मधुर थी, और किसी अन्य कारण की अपेक्षा वह लिंचो अपने शरीर पर वर्षा अनुभव करने का आनंद लेने के लिए बाहर निकला। और जब वह व्यक्ति लौट के आया, तो उसने कहा कि आकाश से गिरने वाली वर्षा की बूंदें ये वर्षा की बूंदें नहीं हैं, बल्कि ये तो नए नए सिक्के हैं। बड़ी बड़ी बूंदें 10 सेंट के सिक्के के बराबर हैं, और छोटी छोटी बूंदें 5 पैसे के छोटे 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 सिक्के के बराबर हैं। विद अ सेटिस्फाइड एक्सप्रेशन ही रिगार्डेड द फील्ड ऑफ राइप कॉर्न विद इट्स फ्लावर्स ड्रेप्ड इन अ कर्टन ऑफ रेन, बट सडनली अ स्ट्रॉन्ग विंड बिगेन टू ब्लो एंड अलॉन्ग विद द रेन वेरी लार्ज हेलस्टोन्स बिगेन टू फॉल। दिस ट्रूली डिड रिजेंबल न्यू सिल्वर कॉइन्स। द बॉयज एक्सपोजिंग themselves to the rain, ran out to collect the frozen pearls. एक संतुष्ट अभिव्यक्ति के साथ वालेंचो फूल वाले पकी फसल के खेत को देखा। वर्षा के पर्दों से लिप्त ही पकी फसल के खेत को देखा। वर्षा के पर्दे से ढके हुए फूलों वाले पकी फसल का खेत लिंचो ने देखा। लेकिन अचानक तेज हवा बहने लगी, और वर्षा के साथ बहुत बड़े बड़े ओले गिरने लगे। सचमुच अब ये नए नए चांदी के सिक्के की तरह ये मिलते जुलते थे। वर्षा में अपने आप को खुला छोड़ते हुए लड़के बाहर निकल पड़े। जमे हुए बर्फ के मोती जैसे टुकड़ों को इकट्ठा करने के लिए। इट्स रियली गेटिंग बैड नाउ, एक्सक्लेम्ड द मैन। आई होप इट पासेज क्विकली। इट डिड नॉट पास क्विकली। फॉर एन आवर द हेल रेन ऑन द हाउस, द गार्डन, द हिल साइड, द कॉर्न फील्ड, ऑन द होल वैली। The field was white, as if covered with salt. तो उस आदमी ने कहा कि वास्तव में यह मौसम अब बहुत ख़राब हो रहा है। मैं आशा करता हूँ कि यह मौसम जल्द ही गुजर जाएगा। लेकिन यह जल्दी गया नहीं, यह मौसम यह गुजरा नहीं।
एक घंटे ओले बरसते रहे, एक घंटे ओले घर बगीचे पहाड़े खेतों के फसल फसल के खेत अनाज के खेत और तमाम घाटी पर ये ओले एक घंटे बरसते रहे। खेत तो ऐसा सफ़ेद हो गया मानो यह नमक से ढक गया है। नॉट अ लीफ रिमेन्ड ऑन द ट्रीज, द कॉर्न वॉज टोटली डिस्ट्रॉयड, द फ्लावर्स वर गॉन फ्रॉम द प्लांट्स, लिंचोज सोल वॉज फिल्ड विद sadness. When the storm had passed, he stood in the middle of the field and said to his sons, a plague of locusts would have left more than this. The hail had left nothing. This year we will have no corn. That night was a sorrowful one. All our work for nothing. There is no one who can help us. We'll all go hungry this year. पेड़ों पर एक भी पत्ता नहीं बचा, अनाज तो पूर्ण रूप से बर्बाद हो गया, नष्ट हो गया, और पौधों से फूल घोड़े के सींग की तरह गायब हो गए। लेंचो की आत्मा दुख से भर गई। जब आंधी गुजर गई तो लेंचो खेत के बीच में खड़ा हो गया और अपने पुत्रों से कहा कि टिड्डियों का दल इससे ज़्यादा छोड़ दिया होता, ओले ने जितनी बर्बादी की है, यानी पूर्ण रूप से ओले ने बर्बादी की होगी, लेकिन इस बर्बादी से कहीं ज़्यादा वो छोड़ दिया होता, इस ओले ने तो कुछ भी नहीं छोड़ा है। इस साल हमारे पास कोई अनाज नहीं होगा। उस रात दुखद रात थी, हमारी सारी मेहनत व्यर्थ चली गई, फॉर नथिंग मीन व्यर्थ। और इस संसार में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो हमारी मदद कर सकता है। हम लोग इस वर्ष इस साल हम सब भूखे रह जाएंगे। Now, I try to satisfy you by answering the oral check questions. What did Lencho hope for? Lencho kiski umeed karta tha? Lencho hoped to get a good harvest if only it had a downpour or at least a shower. Why did Lencho say the raindrops were like new coins? Lencho said so because they were the size of 10 and 5 cents. The big drops meant more rain and more money. The smaller drops meant a little less crop and less money. How did the rain change? What happened to Lencho's fields? It changed into a hailstorm
Lencho's crop was completely ruined. A plague of locusts would have left more than that. What were Lencho's feelings when the hail stopped? His soul was filled with sadness. He was frustrated. All his labor had gone waste. Thanks.